हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप सब ठीक होंगे। और इस क्रूशियल टाइम में आप सब अपने घर पे होंगे। अगर घर से बाहर जा रहे होंगे तो पूरी सिक्योरिटी के साथ, पूरी सेफ्टी के साथ जा रहे होंगे, है ना। और अगर आप नहीं भी जा रहे हो ऐसे तो प्लीज़ पूरी सेफ्टी के साथ जाइए। और आने के बाद भी पूरे सेफ्टी प्रिकॉशंस लीजिए। हमारी सेफ्टी ही हमारा बचाव है। बीमारी का तो कोई इलाज है नहीं, कोई वैक्सीनेशन नहीं है ना। तो फिर उस वही हम सेफ्टी ले सकते हैं तो हमें लेनी चाहिए। गर्म पानी पीजिए, गुनगुना पानी जितना पी सकते हो आप दिन में पीजिए। गर्म जो भी ड्रिंक्स होते हैं लाइक चाय हो गया, कॉफ़ी हो गई, ग्रीन टी, आप जो भी प्रेफर करते हो वो लो। काढ़े बहुत अच्छे होते हैं। मतलब ये तो मैं पर्सनली भी रियलाइज़ करती हूँ कि काढ़े, मतलब मैं जब भी मुझे जुकाम होता है तो मैं काढ़ा बना के पीती हूँ तो वो मुझे बहुत फ़ायदा करता है। तो अगर आपको उसकी रेसिपी चाहिए हो तो प्लीज़ मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में, तो मैं आप लोगों के लिए वो रेसिपी आपको बताऊँगी। बहुत अच्छा होता है और मतलब 2 से 3 दिन में मेरा ना जुकाम ठीक हो जाता है। मैं कभी बहुत बहुत कम जुकाम की मेडिसिन लेती हूँ, तो वो बहुत अच्छा होता है। तो आप लोगों को अगर जानना हो तो प्लीज़ बताइएगा। सो अभी अभी हम सबको भूकंप के बहुत तेज़ झटके महसूस हुए, क्योंकि इसका जो एपिसेंटर था वो दिल्ली एनसीआर था। तो बहुत तेज़ महसूस हुए। इतना तेज़ नहीं था लेकिन शायद सेंटर एनसीआर था इसलिए महसूस हुआ हो, लेकिन मुझे तो बहुत तेज़ महसूस हुआ। ऐसा ही महसूस जब नेपाल में आया था भूकंप, तब भी मुझे इतना ही तेज़ महसूस हुआ था। तो पहले तो मुझे लगा कि मैं कुछ ऐसा सुपर नेचुरल वीडियोज़ होती ना वो कुछ देख रही थी, तो मुझे लगा कि हो सकता है कि मैं वो वीडियो देख रही हूँ तो उसमें इन्वॉल्व हो गई हूँ इसलिए ऐसा हुआ हो। लेकिन फिर बाद में मुझे लगा नहीं यार, ऐसा तो नहीं हो सकता कि अब वीडियो में तो इतनी पागल नहीं हो गई मैं। तो फिर मुझे महसूस हुआ कि नहीं, हाँ भूकंप है। मैंने जब जाके टीवी पे देखा तो भूकंप ही था। जब कंफर्म हुआ मेरे को, न्यूज़ से चीज़ कंफर्म हुई, फिर मैं ना बालकनी में खड़ी हुई थी। फिर मैं ये सोच रही थी कि नीचे जाना है या नहीं जाना है। मैं देख रही थी कि कोई नीचे आएगा तभी नीचे जाऊंगी, नहीं तो मैं पागलपन करने नीचे तो नहीं जाने वाली। तो मैं बहुत देर बालकनी में खड़ी रही लेकिन कोई भी नीचे नहीं आया, तो मुझे लगा कि हाँ, लोग अपनी हेल्थ को लेकर ज़्यादा सचेत हैं। क्योंकि सबको पता है कि न्यूज़ सबने सबसे पहले न्यूज़ चैनल ही खोले होंगे जिसको भी महसूस हुआ होगा। तो उसमें सब ये जानने की कोशिश करते हैं कि कितना तेज़ है। तो 3.5 था, इतना कोई तेज़ नहीं था। लेकिन हाँ, शायद एनसीआर में हम रहते हैं, शायद हमें इसलिए बहुत ज़्यादा तेज़ लगा, क्योंकि जो भी न्यूज़ सुन रहा है ना उसको लग ही नहीं रहा है कि ये कुछ बहुत ज़्यादा तेज़ है। लेकिन जब जैसे मैं ना, अभी तो मैं अपने घर गुड़गांव आई हुई हूँ, लेकिन मैं जॉब करती हूँ नोएडा में। तो मैं पीजी में रहती हूँ। मेरी रूममेट पीजी में ही है। तो मेरी रूममेट बता रही थी कि हम लोगों ने ना एक टेबल रखी हुई है, उस पर ना भगवान जी ऐसे मंदिर सेट किया हुआ है। तो वो ये कह रही थी कि वो टेबल गिर गई और ये खिड़की दरवाजे इतनी तेज़ तेज़ वाइब्रेट हो रहे थे, पता नहीं वहाँ पे बहुत तेज़ वो, उस घर में कुछ है दिक्कत, में हवा भी चलती है तो भी खिड़की दरवाजे वाइब्रेट होते हैं। तो बोल रही कि मुझे लगा कि बहुत तेज़ हवा चल रही है इसलिए वाइब्रेट हो रही है, लेकिन बाद में उसे लगा कि नहीं, हवा तो नहीं चल रही है, कुछ और ही गड़बड़ है। फिर वो खड़ी हुई तो बोली कि मुझे एकदम से चक्कर आए, मैं बैठ गई। फिर मतलब सबको ही काफ़ी तेज़ झटके महसूस हुए, बहुत तेज़ थे। अच्छा, तो अभी कितने फ़नी सिचुएशन थी कि मुझे यही समझ में नहीं आ रहा है कि घर के बाहर जाना है कि घर के अंदर रहना है। क्योंकि अगर घर के बाहर जाते हैं तो फ़ौरन भाई सोशल डिस्टेंसिंग नाम की जो चीज़ हम लोग मेंटेन कर रहे हैं इतने दिनों से, मतलब 20 दिन हो गए हम जिस चीज़ को, 19 दिन से जिस चीज़ को हम मेंटेन कर रहे हैं उस चीज़ को हम तोड़ के कैसे नीचे जाएँ। तो हम नीचे भी नहीं जा सकते थे, तो हम नीचे नहीं गए। फिर वहाँ पे पुलिस भाई कभी भी आ जाती है। अब हमारी सोसाइटी में भी कितनी बार पेट्रोलिंग करती है, तो आप नीचे भी नहीं जा सकते हो। आप एक ही जगह बैठे हुए हो, आपके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है कहीं जाने का। मतलब समझ ही नहीं आया था कि करना क्या है। क्योंकि जो अर्थक्वेक की बेसिक हम लोगों को जो सिखाया जाता है, बचपन से ये बताया जाता है कि जब भी आपको ऐसा भूकंप का झटका महसूस हो तो आपको घरों से बाहर निकल के किसी खुली जगह में आना है। तो अब भी जो सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग हम
मास गैदरिंग नहीं कर सकते, हम तो खुले में तो जा भी नहीं सकते। फिर आप बिल्डिंग के नीचे भी हम लोग नहीं गए। मतलब समझ में नहीं आ रहा है कि कोरोना की सुने या अर्थक्वेक की सुने। मतलब भगवान जी भी बोर हो गए थे कि वही एक ही न्यूज़ चैनल चला रहे हैं न्यूज़ चैनल वाले, तो उन्होंने कुछ नया कंटेंट डाल दिया। अच्छा, मैंने आज तक पे देख रही थी, काफ़ी फ़नी फ़नी वो थे, मतलब लोग ट्वीट कर रहे हैं। और एक्चुअली में लोग बैठे बैठे बोर हो गए हैं, सेम न्यूज़ सेम न्यूज़ सेम न्यूज़, चलो कुछ तो नया होगा। हम लोग अब इस कंडीशन में, हमारी मेंटल कंडीशन इतनी ख़राब हो गई है कि हम अर्थक्वेक को भी अब इंजॉय कर रहे हैं मतलब बहुत ज़्यादा। सब्ज़ी की तैयारी कर रही हूँ, सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ। तो परवल आलू की सब्ज़ी बनेगी। इसमें हम काटा है लहसुन प्याज और मिर्च। ये चाय बन रही है, चाय। तो फिर मैं पतीला हूँ, तो हमारे यहाँ चाय तो आपको हमेशा पतीले में चढ़ी हुई मिलेगी। चलिए मैं इसको चॉप कर लेती हूँ। कढ़ाई को रख दिया है, कढ़ाई में हम तेल डाल रहे हैं। हम सरसों का तेल यूज़ कर रहे हैं। हमारे घर पे हम सरसों का तेल ही यूज़ होता है, और ये सरसों का तेल हमारे ही खेत की सरसों का है, तो इसमें कोई मिलावट नहीं है। और हमारे घर पे कोशिश की जाती है कि सब्ज़ी लोहे की कढ़ाई में ही बने। लोहे की कढ़ाई में सब्ज़ी बनाने का फ़ायदा ये होता है कि, मतलब ऐसा कहा जाता है कि आजकल लोग तांबे वगैरह, मतलब ये जो होते हैं एल्युमिनियम वगैरह की कढ़ाई में खाना बनाते हैं, जिससे मतलब आयरन की कमी हो जाती है लोगों को। और आप अगर लोहे की कढ़ाई में खाना बनाएंगे तो आप देखेंगे कि एक तो खाना टेस्टी बहुत बनता है, और आयरन की कमी नहीं होती है। तेल गर्म होने के लिए हम चेक कर लेंगे तेल गर्म हुआ है या नहीं। एक बार हाथ को अगर ऊपर रखेंगे तो उससे आपको पता चल जाएगा भाप से कि ये गर्म हुआ है कि नहीं। और नहीं तो इसमें हम कुछ और, मतलब थोड़ा सा जो भी सब्जी आप बनाने जा रहे हो उसको डालोगे, तो वो अगर गर्म हो जाता है तेल, तो वो सब्जी ऊपर उठ के आ जाती है, फ्राई हो जाती है। तो उसे भी चेक कर सकते हैं। देखिए जैसे अभी मैंने थोड़ी सी डाली तो आ गया। इसमें अब हम डाल रहे हैं परवल। परवल को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। परवल को फ्राई करके बनाने से परवल की सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। और इसको आप एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, सब्ज़ी सच में बहुत अच्छी बनती है, और बताइएगा ज़रूर। इसको हम चलाते रहेंगे ताकि ये लग ना जाए। परवल ऑलमोस्ट फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे। अब निकालते टाइम हम ध्यान रखेंगे कि हम परवल को, जो तेल है उसको निचोड़ के निकालें। अगर हम ऐसे करके जैसे निकाल रहे हैं ऐसे निकालेंगे तो तेल निकल जाता है। सारे परवल को निकाल लेंगे और अलग प्लेट में रख लेंगे। अगर आप ज़्यादा तेल, ज़्यादा फ्राइड चीज़ें नहीं खाना पसंद करते हो तो आप इसको टिश्यू पेपर पर निकालो। इससे जो एक्स्ट्रा तेल होगा वो टिश्यू पेपर ऑब्जॉर्ब कर लेगा। अब इसमें हम डालेंगे आलू। आलू को भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। मैंने आलू को पहले से पानी से निकाल के नहीं रखा था, इसलिए तेल छिटक के मेरे ऊपर आया, इसलिए मुझे थोड़ा दूर हटना पड़ा। इस बात का ध्यान रखें कि जब भी आप आलू या कुछ भी चीज़ फ्राई कर रहे हो तो आप उसको पानी से बाहर पहले से निकाल के रख लो, ताकि उसमें से जो पानी है पानी निकल जाए। आलू ऑलमोस्ट फ्राई हो चुके हैं और इसे हम निकाल लेंगे। हम आलू को भी थोड़ा निचोड़ कर ही निकालेंगे। सारे आलू हम अलग करके जहाँ हमने परवल रखे थे हम वहीं पे इकट्ठे कर लेंगे। इस बात का ध्यान रखें जब भी आप कोई भी चीज़ फ्राई करें तो उसका कोशिश करें कि उसका सारा तेल निकल जाए। अब जो तेल बचा हुआ है उसमें हम जो हमने
प्याज, लहसुन और हरी मिर्च चॉप की थी उसे डाल देंगे। अगर आप चाहें तो जो आपका तेल बचा, अगर आपको ज़्यादा लग रहा है आप उसे निकाल सकते हो। मैंने नहीं निकाला था, जिसकी वजह से बाद में तेल बहुत ज़्यादा हो गया था सब्जी में, मुझे ऐसा रियलाइज़ हुआ। तो अगर आपको लगे तो आप उस तेल को निकाल दें। हम पहले प्याज, लहसुन और हरी मिर्च को अच्छे से फ्राई कर लेंगे ब्राउन होने तक। उसके बाद हम उसमें मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने 1 चम्मच लाल मिर्च ऐड की है, 1.5 चम्मच मैंने हल्दी इसमें ऐड की है। इसको बीच बीच में चलाते रहेंगे, नहीं तो ये जल जाएगा मसाला। अब हम इसमें डाल रहे हैं हरा धनिया, मतलब धनिया पाउडर, इसको हम 2 चम्मच डालेंगे। और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से पकने देंगे, इस मसाले को पानी के साथ। जब भी मसाला पक जाता है तो उसमें तेल ऊपर आ जाता है। इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच नमक। नमक आप अपने अकॉर्डिंग डालें, अपने स्वाद के अनुसार डालें। देखिए मेरा मसाला पकना शुरू हो गया है। आप देख सकते हैं कि मेरे मसाले ने जो था वो पक गया है और उसने तेल छोड़ दिया है। तो अभी हम इसमें ऐड कर रहे हैं जो हमने सब्ज़ी फ्राई की थी, इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब भी रसेदार सब्ज़ी आप कढ़ाई में बनाएं तो आप कोशिश करें कि उसे पहले भून लें, क्योंकि जो सूखी सब्ज़ी होती है उसे तो हम बाद में भून सकते हैं, लेकिन रसीली सब्ज़ी को आप बाद में नहीं भून पाओगे जब वो पक जाएगी। तो कोशिश करो कि आप उसे पहले भून लो, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये रसे वाली सब्ज़ी है इसलिए। सब्जी, रोटी, आई होप आपको सब्ज़ी की रेसिपी पसंद आई होगी। आप लोग अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको सब्ज़ी की रेसिपी कैसी लगी। मेरी मम्मी की रेसिपी है, सब्ज़ी सच में बहुत अच्छी बनती है इससे। और सब्ज़ी में थोड़ा सा नमक ज़्यादा हो गया था, मैं खाना नहीं बनाती हूँ इसलिए थोड़ा ऊपर नीचे मुझसे हो जाता है। ओवरऑल सब्ज़ी अच्छी बनी थी, बस थोड़ा सा नमक सॉरी थोड़ा सा तेल ज़्यादा हो गया था। सब्ज़ी अच्छी बनी थी। आप लोग प्लीज़ ट्राई करिएगा और बताइएगा। ये कम मसालों में बनी सब्ज़ी होती है, तो मसाले तो वैसे भी ज़्यादा खाना अच्छा नहीं होता है। तो ये सब्ज़ी सच में बहुत अच्छी बनती है और लोहे की कढ़ाई में बनी सब्ज़ी होती है। तो लोहे में की कढ़ाई में अगर हम सब्ज़ी बनाते हैं तो हमें आयरन की जो कमी लोगों के अंदर आजकल हो जाती है, तो ऐसा कहते हैं कि आयरन की कमी नहीं रहती है। इसीलिए लोहे की कढ़ाई में पहले खाना बनता था। तो हमारे घर पे हम कोशिश करते हैं कि हम लोहे की कढ़ाई में ही खाना बनाएं। और एक टिप है मेरी तरफ से आप सबके लिए, आप हेल्दी टिप है, आप खाना खाने के आधे घंटे बाद ही पानी पिएं। और जब पानी पिए तो वो पानी गुनगुना पानी पिएं। गुनगुना पानी फ़ैट को बर्न करता है, हम सभी जानते हैं। और इस टाइम गुनगुना पानी पीना बहुत अच्छा है, तो सब लोग गुनगुना पानी पिएं और अपना ध्यान रखें, सेफ़ रहें और बाहर ना निकलें। जब ज़रूरी काम से बाहर निकलें तो प्लीज़ आप पूरी प्रोटेक्शन के साथ निकलें और आने के बाद भी पूरी प्रोटेक्शंस और सभी प्रिकॉशंस लें और अपना ध्यान रखें। तब तक नेक्स्ट ब्लॉग तक के लिए बाय बाय। मिलते हैं हम नेक्स्ट ब्लॉग में।